بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه، أخرجه الإمام مسلم. حضرات سامعین کرام، آج خلیجی ملکوں میں رمضان کی 28 تاریخ ہے اور ایک یا دو دن میں یہ ماہ مبارک اختتام پذیر ہونے والا ہے، لہذا ماہ مبارک کے ان آخری ایام میں اور ان آخری لمحات میں ہم سب لوگوں کو ایک نیت کرنی ہے، ایک عزم کرنا ہے اور ایک ارادہ کرنا ہے. وہ نیت کیا ہے؟ وہ نیت یہ ہے کہ ہمیں یہ عزم کرنا ہے، ارادہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ ہم پورے سال کو رمضان بنائیں گے. ایسا نہ ہو کہ رمضان ختم ہونے کے بعد ہماری زندگی اسی معمول پر آ جائے، اسی ڈگر پر آ جائے جہاں رمضان سے پہلے تھی. کیونکہ بار بار ہم یہ بات کہہ چکے ہیں کہ رمضان برائے رمضان نہیں ہے. پورے سال 11 مہینے دنیا کے کاروبار میں، دنیا کے دھندوں میں مشغول ہونے کی وجہ سے ہمارا بہت بڑا دینی نقصان ہو جاتا ہے، ہمارے تقوے پر غبار آ جاتا ہے، گرد آ جاتی ہے. تو رمضان کا ایک مقصد اس تقوے کے غبار کو دور کرنا اور تقوے کے لیول کو ہائی کرنا. اور اسی طرح پورے سال کے دنیا کے کاموں میں مشغول رہنے کی وجہ سے ہمارا اللہ تعالیٰ سے جو تقرب ہونا چاہیے وہ باقی نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ تو ہمارے بہت قریب ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ہماری رگ جان ہماری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوتے ہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، لیکن ہم اپنی دنیا داری کی وجہ سے اللہ سے بہت دور چلے جاتے ہیں. تو رمضان اس لیے دیا گیا تھا کہ ہم اللہ کے قریب آ جائیں. تو یہ رمضان جو ہے یہ برائے رمضان نہیں ہے. یاد رکھیے، رمضان ختم ہو جائے گا لیکن مساجد کھلی رہیں گی، رمضان ختم ہو جائے گا لیکن قرآن کے مصاحف ہمارے درمیان موجود رہیں گے، رمضان ختم ہو جائے گا لیکن اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کی قبولیت کا جو وعدہ فرمایا ہے، ادعونی استجب لکم، یہ وعدہ باقی رہے گا. لہذا ہم سب لوگ کو چاہیے کہ ہم رمضانی نہ بنے بلکہ ہم ربانی بنے. جنہوں نے رمضان میں عبادت رمضان کی وجہ سے کی، رمضان میں گناہوں کو رمضان کی وجہ سے چھوڑا، تو رمضان تو بہرحال ایک دو دن کے اندر ختم ہو جائے گا. لیکن جنہوں نے رمضان میں بھی عبادت اللہ کے لیے کی اور رمضان میں بھی گناہوں کو اللہ کے ڈر سے چھوڑا، تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ آج بھی ہے، رمضان کے بعد بھی ہے، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ذات ہے. ہم نے تو رمضان میں روحانی غذائیں حاصل کی ہیں اور اپنے تقوی کے لیول کو ہم نے اونچا کیا ہے،
और अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने की कोशिश की है ताकि हम इससे पूरे साल फायदा उठाएं। लिहाजा इस मकसद में कामयाबी के लिए हम लोगों को दो काम करने हैं। एक काम तो हमें रमज़ान में करना है और दूसरा काम हमें रमज़ान के बाद करना है। रमज़ान में तो अभी जितने भी लम्हात इसके नूरानी और रूहानी और बाबरकत साआत बाकी हैं, हम एक काम तो ये करें कि इरादा करें और नियत करें कि जिस तरह रमज़ान में हम गुनाहों से दूर थे, पूरे साल इंशाअल्लाह हम गुनाहों से दूर रहेंगे। और जिस तरह रमज़ान में हमारे अंदर इबादत का एक शौक था, एक जज्बा था, जिसका असर हमारे चेहरों पे नज़र आता है, रमज़ान में अगर मुसलमानों को देखें उनके चेहरों पे नूर महसूस होता है इबादत का, हम जो है पूरे साल इसी तरह बल्कि कोशिश करेंगे कि इससे ज़्यादा अल्लाह की इबादत करें। और दूसरा काम हमें यह करना है रमज़ान में कि अल्लाह ताला से खूब दुआ करनी है, अल्लाह ताला से हमें तौफीक मांगनी है कि ए अल्लाह नियत हमने की है मगर इस नियत में कामयाब बनाने वाली ज़ात आपकी है। क्योंकि जब तक अल्लाह की तौफीक ना हो हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा सकते। अल्लाह अगर तौफीक न दे इंसान के बस की बात नहीं, लिहाजा हम इन बाकी लम्हात के अंदर पहला काम तो ये करें, नियत और अज़्म और इरादा करें कि पूरे साल को हम रमज़ान बनाएंगे, और दूसरे रो रो के अल्लाह ताला से तौफीक की दुआ करें कि अल्लाह हमें इस मकसद में कामयाबी अता फरमा दे। आपकी मदद के बगैर, आपकी तौफीक के बगैर हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते। और फिर हमें दूसरा काम यह करना है रमजान के बाद कि हम अपने इस मकसद में कामयाब उस वक्त होंगे जब हम अपने को दीनी माहौल में रखें। दीनी माहौल में अगर हम रखेंगे अपने को तो हमारे लिए दीन पर चलना बहुत आसान होगा और दुनिया के जो फितने हैं उन फितनों से हम अपने को आसानी से बचा सकेंगे। और अगर हम माहौल से कट जाएंगे, दीनी नेटवर्क से निकल जाएंगे, तो फिर हमारे लिए आजमाइशें आएंगी और दीन पर चलना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। अब वो दीनी माहौल चाहे वो दावत व तबलीग की निस्बत पर हो, अगर हम दावत व तबलीग की मेहनत से जुड़ जाएंगे तो इंशाअल्लाह हमें ऐसा दीनी माहौल और नेटवर्क मिल जाएगा जिसकी वजह से हमें अपने इस इरादे पर अमल करना आसान होगा कि हमें पूरे साल को रमज़ान बनाना है। या फिर जिस तरह आप लोगों ने एक ग्रुप बनाया है खालिस दीन की निस्बत पर, और इस ग्रुप की जो एक्टिविटीज़ होती हैं, सरगर्मियाँ होती हैं, वो सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए दीन के मुज़ाकरे होते हैं, दीन को सीखने की सिखाने की कोशिश होती है, और दीन की निस्बत पर साथी जमा होते हैं, चाहे ऑनलाइन जमा हो चाहे ऑफलाइन जमा हो। ये जो नेटवर्क है ये भी ऐसा नेटवर्क है दीनी कि हम अगर अपने को इससे जोड़े रखेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे लिए दीन पर चलना आसान होगा। और इसीलिए कि उलमाए किराम फरमाते हैं कि फितनों से बचने का एक बहुत मुअस्सिर और ताकतवर जरिया यह है कि सालिहीन की सोहबत हो, नेक लोगों के साथ उठना बैठना हो, दीन की निस्बत पर जमा होना हो, दीन को के मुजाकरे, दीन को सीखने सिखाने की जो कोशिशें हैं, आदमी अपने को उससे जुड़ा रखे। क्योंकि अगर हमने अपने को माहौल से नहीं जोड़ा, दीनी सरगर्मियों से नहीं जोड़ा, दीन की निस्बत पर होने वाली इज्तिमाई कोशिशों से नहीं जोड़ा, तो आज हम कितना पक्का इरादा कर लें कि हम पूरे साल
दीन पर चलेंगे हम कामयाब नहीं हो सकते। इस बात को देखिए, मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं। आप अगर सफर में जा रहे हैं और आप ये चाहते हैं कि मेरा मोबाइल काम करता रहे, फोन भी आते रहे, मैं उनको रिसीव करता रहूं, और मुझे किसी से अगर कॉल करनी है तो मैं भी फोन करता रहूं, तो उसके लिए दो शर्तें हैं। एक शर्त तो ये है कि आप अपने मोबाइल की बैटरी को चार्ज कर लें, आप अपने मोबाइल की बैटरी फुल कर लें सफर में जाने से पहले, क्योंकि सफर के अंदर फिर चार्जिंग के इंतजाम नहीं होते जिस तरह घर के अंदर होते हैं। और फिर दूसरा काम यह है, दूसरा मकसद यह है कि आप, दूसरी शर्त यह है कि आप नेटवर्क के अंदर रहें, आपका मोबाइल तो फुल चार्ज है लेकिन आप नेटवर्क के बाहर हैं, तो जाहिर है कि आपका फोन काम नहीं करेगा, ना कोई कॉल आ सकती है और ना आप किसी और को कॉल कर सकते हैं। तो इसी तरह हमने रमजान के इस महीने में इबादत के जरिए, तिलावतों, दुआओं के जरिए रूहानी एनर्जी जो हासिल की है और रूहानियत के हमने डोज लिए हैं, तो गोया के हमने अपने अंदर रूहानियत चार्ज की है। हर एक ने अपनी अपनी तौफीक के मुताबिक, किसी ने कम किसी ने ज्यादा, इस माह मुबारक में अल्लाह की इबादत करके रूहानियत को अपने अंदर चार्ज किया है। अब हमारे अंदर रूहानियत की बैटरी तो फुल हो गई, अब दूसरा काम यह है कि हम नेटवर्क के अंदर रहें। और नेटवर्क क्या है? यही दीनी माहौल, यही दीन के निस्बत पर होने वाली इज्तिमाई कोशिशें, हम अपने को दावत और तबलीग से जोड़ें, या किसी भी ऐसी जमात से और ग्रुप से हम जुड़े रहें जहां सही तरतीब से दीन की मेहनत होती है, दीन की खिदमत होती है, दीन को सीखने की सिखाने की कोशिशें होती है, दीनी बातों की, अच्छी बातों के, सुन्नतों के मुजाकरे होते हैं। तो ये वो नेटवर्क है जिसमें रहना जरूरी है। अब अगर हमने अपने को नेटवर्क से नहीं जोड़ा तो लाख हम रमजान में रूहानियत को अपने अंदर चार्ज कर लें, इसका कोई फायदा नहीं होगा। जैसे एक आदमी ने सफर में जाने से पहले मोबाइल को फुल चार्ज कर लिया, लेकिन जब वो सफर में निकला तो आउट ऑफ सर्विस, नेटवर्क से बाहर निकल गया, तो क्या वो उस मोबाइल से फायदा उठा सकता है? फोन किसी को कर सकता है? नहीं कर सकता। तो इसी तरह हमने जिस तरह अपने अंदर रमजान में रूहानियत को लोड किया है, रूहानियत के एतबार से हमने चार्जिंग की है और रूहानियत की बैटरी को फुल कर लिया है, अब हमें इससे फायदा उठाने के लिए जरूरी है कि पूरे साल अपने को हम दीनी माहौल के अंदर रखें। एक बात तो ये अर्ज करनी थी रमजान के आखिरी जुमे की मुनासबत से, और दूसरा मसला जो है वो सदकतुल फितर का है। इन अय्याम में पाई जाने वाली एक अजीम शान इबादत है जिसका नाम सदकतुल फितर है, इसको जकातुल फितर भी कहते हैं और हम लोग उर्दू में फितराना कहते हैं, फितरा कहते हैं। ये एक इंतहाई अजीम शान इबादत है। जिस साल रोजों की फर्जियत आई उसी साल सदकतुल फितर की अदायगी का हुक्म आया। हजरत अब इमाम अबू दाऊद ने अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्की हदीस नकल की है जिसमें वो फरमाते हैं, फरद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातुल फितर तुहरतन लिस्साइम मिन अल्लग्वी वर्रफथ वतुमतन लिल्मसाकी, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज और लाजिम करार दिया सदकतुल फितर को। और फिर इसके दो मकसद बयान फरमाए। एक मकसद तो ये बयान फरमाया कि
सदकतुल फितर को अदा करने का एक मकसद तो ये है कि रोजेदारों से रोजों के दरमियान जो कुछ लायानी बातें हुई हैं, बेहुदा बातें हुई हैं, बेहुदा काम हुए हैं, ऐसे काम हो गए हैं, ऐसी बातें मुंह से निकल गई हैं जो रोजे की शान के खिलाफ हैं, रमजान की अजमत के खिलाफ हैं, तो इसकी वजह से रोजों के अंदर कमी पैदा हो गई, रोजों के अंदर नुकसान पैदा हो गया। तो इस नुकसान की तलाफी के लिए और इस कमी के तदारुक के लिए अल्लाह ताला ने यह सदकतुल फितर का निज़ाम कायम फरमाया कि जब बंदा सदकतुल फितर अदा करेगा तो उसके रोज़ों के अंदर मुख्तलिफ बे एहतियातियों की वजह से रोज़े और रमज़ान की शान के ख़िलाफ़ बहुत से काम करने और बहुत सी बातें करने की वजह से जो नुकसान पैदा हुआ है वो नुकसान दूर हो जाएगा। इसीलिए वकीय बिन जर्राह फरमाते हैं कि सदकतुल फितर रोज़ों के लिए इसी तरह है जिस तरह के सजदे सहव नमाज के लिए। नमाज में कोई कमी कोताही होती है तो सजदा सहव करके उस कमी कोताही को दूर किया जाता है। इसी तरह रोज़ों के अंदर जो कमी कोताही हुई है सदकतुल फितर के ज़रिए उस कमी कोताही को दूर किया जाता है। और दूसरा मकसद जो हदीस पाक में बयान किया गया है वो है तुमतन लिल मसाकीन। सदकतुल फितर का निज़ाम अल्लाह ताला ने इसलिए कायम फरमाया ताकि फुकरा मसाकीन और गरीबों के लिए खाने पीने का इंतज़ाम हो जाए और वो भी अपनी इन ज़रूरियात के एतबार से यकसू होकर ईद की खुशियों में आम मुसलमानों के साथ शरीक हो जाए। जाहिर है कि अगर सदकतुल फितर सही तरतीब से अदा किया जाए तो जो फ़ुकराए उम्मत हैं उस उम्मत के गरीब लोग हैं वो भी अल्लाह की मखलूक हैं, वो भी इस उम्मत के अफराद हैं, उनको भी हक है कि वो भी ईद के दिन खुशी मनाएं। तो उनको भी मौका मिल जाएगा कि वो ईद की तैयारी करके अपने बच्चों को के कपड़ों का इंतज़ाम करके खाने पीने का इंतज़ाम करके आम मुसलमानों के साथ ईद की खुशियों में शरीक हो जाए। और ये दो हिकमतें हैं जो हदीस पाक में बयान की गई हैं। उलमाए किराम ने अपने अपने ज़ौक के एतबार से और भी बहुत से फ़वाइद बयान किए हैं सदकतुल फितर के। चुनाचे हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में फरमाते हैं कि सदकतुल फितर का एक मकसद ये भी है कि ईद के दिन मुसलमानों की शान शौकत का ज़्यादा से ज़्यादा मुजाहरा हो, क्योंकि जब अग्नियाए उम्मत सदकतुल फितर निकालेंगे और फ़ुकराए उम्मत भी उसकी वजह से ईद की तैयारी कर लेंगे तो वो भी फिर ईदगाह में ईद की नमाज के लिए आएंगे, तो इससे उम्मत की इज्तिमाईयत में इजाफा होगा और उम्मत की शान और इस्लाम की मुसलमानों की शान शौकत में इजाफा होगा। और अगर सदकतुल फितर अदा नहीं किया गया तो बेचारे जो गरीब हैं जिनके फटे पुराने कपड़े हैं, जिनके चेहरों पे फाकों की वजह से चेहरे उनके मुरझाए हुए हैं, वो तो मुंह छुपा के अपनी झोंपड़ियों में अपने गरीब खानों में पड़े रहेंगे ईद के दिन, और ये भी मुसलमानों में से हैं और इनके ना आने की वजह से मुसलमानों की तादाद में और शान शौकत में कमी आएगी। लिहाजा ये भी एक फ़ायदा है जो हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाया। और अल्लामा ताहतावी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मकसद और बयान फरमाया, फरमाया कि सदकतुल फितर जो है ये रमज़ान और रमज़ान की नेमतों का तशक्कुर है कि अल्लाह ने इतनी बड़ी नेमत नेमत रमज़ान हमें अता फरमाई
और फिर रमज़ान में मुख्तलिफ इबादतों की अल्लाह ने तौफीक अता फरमाई। हमने अपने यह हमारा अपना कोई कमाल नहीं है अगर हमें किसी इबादत की तौफीक हुई है, ये भी अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने हमें ये नेमत अता फरमाई। लिहाजा बंदे को चाहिए कि इस महीने के इख्तिताम पर सदक़तुल फित्र अदा करे ताकि अल्लाह की इन रूहानी नेमतों का शुक्रिया अदा। बहर कैफ, ये सदक़तुल फित्र के चंद फजाइल थे, फवायद थे, जो आप हजरात के सामने मैंने अर्ज किए। अब हमें सदक़तुल फित्र के मसाइल को समझना है। सबसे पहले हमें यह समझना है कि किन लोगों पर सदक़तुल फित्र वाजिब है और किन लोगों पर सदक़तुल फित्र वाजिब नहीं है। तो इस सिलसिले में ये बात समझनी चाहिए कि सदक़तुल फित्र वाजिब है उन लोगों पर जो निसाबे गैर नामी के मालिक हैं। एक होता है निसाबे नामी, इसका एतबार तो किया जाता है ज़कात में, और एक होता है निसाबे गैर नामी, इसका एतबार किया जाता है सदक़तुल फित्र में और कुर्बानी के मसले में। निसाबे नामी में तो सिर्फ चार चीज़ें हैं, सोना, चांदी, सामान तिजारत और कैश। ये चार चीज़ें अगर इनका मजमुआ और इनका टोटल 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर हो जाएगा तो ये निसाबे नामी है। जो इस निसाब का मालिक हो गया उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज हो जाएगी। और निसाबे गैर नामी में एक पांचवी चीज भी ऐड करनी पड़ती है। चार चीज़ें तो यही हैं, सोना, चांदी, कैश, सामान तिजारत, और एक पांचवी चीज़ और ऐड कर लेंगे तो ये निसाबे गैर नामी बन जाएगा। और वो पांचवी चीज़ क्या है? ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल का सामान। अब हमारे पास कई कई घर हैं जो पूरे पूरे साल इस्तेमाल नहीं होते। बहुत से घर में बर्तन ऐसे रखे हुए हैं जो पूरे पूरे साल नौबत नहीं आती निकालने की। बहुत से कपड़े ऐसे हैं, बहुत सी सामान हमारे घरों में ऐसे होते हैं कि पूरा पूरा साल हो जाता है, उनको इस्तेमाल करने की नौबत नहीं आती। तो ये जो सामान हैं ये ज़रूरत से ज़्यादा है, लिहाजा इनकी कीमत भी हमें लगानी होगी। तो ये निसाब गैर नामी है, इसका एतबार होता है सदक़तुल फित्र के वजूब में और कुर्बानी के वजूब में। तो ज़कात का जो मसाला है और सदक़तुल फित्र का जो मसाला है, इसमें ये दो फ़र्क हैं। एक फ़र्क तो यही हो गया कि ज़कात में जो निसाब है वो निसाब नामी है, और निसाब नामी कहते हैं जिसमें सिर्फ चार चीज़ों को देखा जाए, सोना, चांदी, कैश, सामान तिजारत। और सदक़तुल फित्र का जो निसाब है वो गैर नामी है, उसमें एक पांचवीं चीज़ भी ऐड करनी होती है, और वो क्या है? ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल का सामान। एक फ़र्क तो ये है ज़कात में और सदक़तुल फित्र में। दूसरा फ़र्क ये है कि ज़कात में तो होलाने होल शर्त है, यानी उस माल पर पूरा साल गुजरना शर्त है। जब पूरा साल गुजरेगा तब उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज होगी। अगर पूरा साल होने से एक दिन पहले उसका माल ज़ाय हो गया, ख़त्म हो गया, वो साहिब निसाब नहीं रहा, तो उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज नहीं है। लेकिन सदक़तुल फित्र में ये शर्त नहीं है, साल के गुजरने की शर्त सदक़तुल फित्र में और कुर्बानी के मसले में नहीं है।
सदकतुल फितर तो कब वाजिब होता है? ईद के दिन जब सुबह सादिक होती है, यानी फजर का वक्त शुरू होता है, उस वक्त देखा जाएगा कि बंदा साहिब निसाब है या नहीं। अब पहले से वो साहिब निसाब नहीं था, लेकिन सुबह सादिक से एक घंटा पहले वो साहिब निसाब बन गया। चुनाचे जिस वक्त ईद के दिन की सुबह तुलू हुई, फजर की अजान का वक्त हुआ, उस वक्त वो साहिब निसाब था, तो अब उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब हो गई। और एक आदमी ऐसा है कि पूरे साल वो साहिब निसाब था और ईद के दिन सुबह सादिक से कुछ देर पहले उसके यहाँ चोरी हो गई या कोई भी ऐसा हादसा हो गया कि अब वो साहिब निसाब नहीं रहा, तो अब चूंकि सुबह सादिक जिस वक्त हो रही है उस वक्त ये साहिब निसाब नहीं है, लिहाजा इसके ऊपर सदकतुल फितर वाजिब नहीं होगा। इसी तरह एक आदमी साहिब निसाब है और ईद की दिन जब फजर का वक्त हुआ वो साहिब निसाब था और उसके एक घंटे बाद वो साहिब निसाब नहीं रहा, तो चूंकि एक सुबह सादिक के वक्त वो साहिब निसाब था, लिहाजा उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब हो गई। या इसके उल्टा कर लिया आप के साहिब पहले से वो साहिब निसाब नहीं था, ईद के दिन सुबह सादिक के एक घंटे बाद वो साहिब निसाब हो गया, तो चूंकि सुबह सादिक के वक्त वो साहिब निसाब नहीं था, लिहाजा उसके ऊपर सदकतुल फितर वाजिब नहीं होगा। तो बुनियादी चीज जो है, ईद के दिन की सुबह सादिक है, उस वक्त की जो पोजीशन है साहिब निसाब होने या साहिब निसाब न होने के एतबार से, उस पोजीशन का एतबार होगा। अब दूसरा सवाल यह है कि सदकतुल फितर किन किन की तरफ से वाजिब है, तो जवाब यह है कि बाप के ऊपर अपनी तरफ से भी वाजिब है सदकतुल फितर निकालना और अपनी नाबालिग औलाद की तरफ से भी वाजिब है। हाँ, अलबत्ता नाबालिग औलाद अगर ऐसी है कि खुद वो बाहैसियत है, उसकी मिल्कियत में निसाब के बकदर माल है, तो उन्हीं बच्चों के माल में से वो सदकतुल फितर निकाल सकता है। बीवी की तरफ से निकालना शोहर पर वाजिब नहीं है। बीवी खुद अगर बाहैसियत है, साहिब निसाब है, तो वो खुद अपना सदकतुल फितर निकालेगी, लेकिन अगर शोहर ने उसकी तरफ से निकाल दिया उसकी इजाजत से, उसकी मर्जी से, उसके इल्म में लाकर, तो बेहाल सदकतुल फितर अदा हो जाएगा, जैसा कि आमतौर पर हम लोग करते हैं। जब घर वालों की तमाम दुनियावी जरूरियात पूरी करते हैं तो जो दीनी जरूरतें हैं वो भी हम ही लोग पूरी करते हैं। इसी तरह बच्चे जो बालिग हैं, जो बालिग बच्चे हैं, उनकी तरफ से सदकतुल फितर निकालना बाप के ऊपर वाजिब नहीं। अगर वो बाहैसियत है तो खुद निकालें, कमाते हैं, मुलाजिम हैं, तिजारत करते हैं, खुद निकालेंगे वो। लेकिन अगर वो बालिग तो है मगर बाप ही के साथ रहते हैं और बाप ही उनकी जरूरियात को पूरी करता है, तो ऐसी सूरत में अगर बाप निकाल देगा उनकी तरफ से, तो सदकतुल फितर जो है वो अदा हो जाएगा। और सदकतुल फितर के मुतालिक बाज कुछ गलत फहमियाँ हैं। बाद लोग ये समझते हैं कि अगर कोई आदमी रमज़ान के पूरे महीने बीमार था और बीमारी की वजह से उसने रोज़े नहीं रखे, तो अब उसके ऊपर साहिब निसाब होने के बावजूद सदकतुल फितर वाजिब नहीं है, यह गलत फहमी है। चाहे रोज़े रखे हो या न रखे हो, और रोज़ा न रखना चाहे उज़्र की वजह से हो या बग़ैर उज़्र के हो, हर सूरत में अगर ईद के दिन सुबह सादिक के वक्त
वो मालिक निसाब है तो उसके ऊपर सदकतुल फित्र वाजिब है। इसी तरह बाद लोग ये समझते हैं कि जिस तरह मुसाफिर पे कुर्बानी नहीं है, इसी तरह मुसाफिर पर सदकतुल फित्र भी वाजिब नहीं है। तो इस सिलसिले में भी मसला ये है कि मुसाफिर पर भी सदकतुल फित्र वाजिब है, और सफ़र के दौरान जिस इलाके में है, जिस मुल्क में है, जिस बस्ती में है, वहाँ की जो सदकतुल फित्र की मकदार है, उस मकदार के मुताबिक सदकतुल फित्र निकालना उसके ऊपर वाजिब है। सदकतुल फित्र की मकदार क्या है, इस सिलसिले में अहादीस मुबारका में कई चीज़ें बयान की गई हैं। गेहूँ, गंदम, जो वगैरह की निसफ सा मकदार बयान की गई है, और खजूर और किशमिश वगैरह की एक सा मकदार बयान की गई है। तो इन तफसीलात में जाए बग़ैर खुलासा ये है कि हम जिस तरह यहाँ पर कतर में रहते हैं, कतर का जो वज़ारतुल औक़ाफ़ का इदारा है, वज़ारा है, हुकूमत की तरफ से जो इस साल की मकदार का ऐलान हुआ है वो 15 रियाल है। तो हमें डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है कि गेहूँ हो तो कितना किलो हो और खजूर हो तो कितनी किलो हो। हम तो इतना समझ लें खुलासे के तौर पर कि हम लोगों के लिए, यहाँ रहने वालों के लिए जो ईद कतर में कर रहे हैं, सदकतुल फित्र की जो कम अज कम मकदार है वो 15 रियाल है। लेकिन हम लोगों को चाहिए कि जिसकी जितनी ज़्यादा हैसियत है वो इससे ज़्यादा से ज़्यादा अदा करने की कोशिश करें। ये जो मकदार है ये तो कम से कम है, ज़्यादा से ज़्यादा हर एक अपनी हैसियत के मुताबिक अदा करने की कोशिश करें। सदकतुल फित्र किस वक्त निकालना है? मुस्तहब तो ये है कि ईद की नमाज के लिए जाने से पहले पहले अदा कर दे। और अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाहु ताला का मामूल कुतुब हदीस में लिखा हुआ है कि वो ईद से 2 दिन पहले सदकतुल फित्र अदा कर देते थे, ताकि इतना मौका मिल जाए फुकरा को कि वो उससे ईद की तैयारी कर सके। और अहनाफ के यहाँ मसला ये है कि रमज़ान के पूरे महीने में किसी वक्त भी सदकतुल फित्र जो है अदा कर सकते हैं। और यहाँ एक मसला ये भी जहन में रखें कि अगर एक शख्स का सदकतुल फित्र है तो वो एक फकीर को, एक मुस्तहिक को देना चाहिए। अगर आप एक सदकतुल फित्र को कई फकीरों को देंगे तो ये कम अज़ कम मकरूह तंजीही है। क्या मतलब? मिसाल के तौर पे मुझे अपना सदकतुल फित्र निकालना है, और सदकतुल फित्र की जो मकदार है वो 15 रियाल है। अब पूरे 15 रियाल किसी एक मुस्तहिक को देने के बजाय मैं 5-5 रियाल करके 3 को दे रहा हूँ, तो ठीक है, सदकतुल फित्र तो अदा हो जाएगा, लेकिन ये मकरूह तंजीही है। हाँ, अलबत्ता ये कह सकते हैं कि कई का सदकतुल फित्र, जैसे हमारे घर में 4 फैमिली मेंबर हैं, हम 4 का सदकतुल फित्र यानी 60 रियाल किसी एक फकीर को देना चाहते हैं तो ये बिला कराहत दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक सदकतुल फित्र कई फकीरों को देना ये कम अज कम मकरूह है। और एक मसला आखिर में ये भी याद रखें कि सदकतुल फित्र जो है अगर किसी ने अदा नहीं किया और ईद की नमाज हो गई, ईद का दिन गुजर गया, तो ये साकित नहीं होता, जिंदगी भर, जिंदगी भर ये वाजिब रहता है। लिहाजा जब भी मौका मिले, अगर किसी ने 10-15 साल का सदकतुल फित्र अदा नहीं किया, उसको मसला मालूम नहीं था, तो उसको चाहिए कि 15 सालों का सदकतुल फित्र अदा करे, क्योंकि ये जिंदगी भर साकित नहीं होता, इसको अदा करना पड़ता है। और किसको हम सदकतुल फित्र देंगे?
जो मुस्तहिक़े ज़कात है वही मुस्तहिक़े सदक़तुल फ़ितर है। लिहाजा उन गरीबों को और उन फ़कीरों को, उन तंग दस्तों को जो ज़कात के मुस्तहिक़ हैं अपनी माली हैसियत के एतबार से, हम उनको सदक़तुल फ़ितर देंगे। ये चंद मसाइल थे सदक़तुल फ़ितर से मुतालिक। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए और दीन का हर अमल और हर इबादत सही तरीके से शरीयत के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.